अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बनाएंगे मछली का मसालेदार सालन और आज आप लोगों को मुकम्मल दिखाएंगे इसके आलू भी और इसके मसालेदार मछलियाँ भी, इसका शोरबा भी किस तरह से बनता है थोड़ा सा वो भी दिखाएंगे। तो रेसिपी को बगैर स्किप किए आप लोगों ने वीडियो को देखनी है, हर एक चीज़ नोट करनी है। जो जो चीज़ हम बताएंगे हर वो चीज़ आप लोग अगर नोट करेंगे तो आपकी रेसिपी भी इंशाल्लाह बेहतरीन बनेगी। तो सबसे पहले चीज़ देखिए, मछलियों को इस तरह से कट लगानी है, इस तरीके से बीच बीच से, ठीक है। आगे से भी इस तरह से कट लगाएं और पीछे से 2 से 3 कट लगाएं, आगे से ज़्यादा लगानी है। ऑयल गरम करें अच्छे से, ऑयल में ये मसाला ऐड करें। मसाले में हमारे पास हमने इसमें प्याज कूटा है और सूखा धनिया कूटा है और लाल मिर्ची ऐड की है, नमक ऐड किया है, इमली ऐड की है, सही है। इसे अच्छे से ऑयल में गरम करें ताकि इसके प्याज को अच्छे से गलाना होता है, ठीक है। मसाला जिस बर्तन में कूटा है आपने यहाँ रखा है, उसके बाद उस बर्तन में थोड़ा सा पानी डाल के वो पानी भी आप लोग ऐड करें इसमें। फिर इसके प्याज को अच्छे से पकाना है। जैसे ही आप लोगों को लगे कि प्याज पक चुका है, उसके फ़ौरन बाद मसाला निकाल देना है अलग से बर्तन में और उसमें थोड़ा सा मसाला बाकी रहने दें और पानी ऐड कर दें। फिर ये देखिए टमाटर ऐड करें, यहाँ पे आप लोग लाल मिर्ची ऐड करना चाहते हैं तो वो भी ऐड करें और साथ साथ आलू ऐड कर दें और इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। देखिए इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर दें और मिक्स करने के बाद जी इसमें पानी ऐड करें और पानी ऐड करने के बाद हरा धनिया ऐड करें और फिर इसे लगा दें ढक्कन और आलू को पकने के लिए छोड़ दें ताकि आलू अच्छे से पक जाए, ठीक है। 15 मिनट का ढक्कन लगाएं, आलू 70% पक जाएगा। मछलियों को अच्छे से मसाला लगाएं और इस तरह से मछलियाँ एक एक करके आलू के ऊपर रखते जाएं। सही है, सारी मछलियाँ तमाम मछलियों को अच्छे से मसाला लगाएं। जो मसाला हमने बनाया था उसे ऑयल में गरम किया था, ये वही मसाला है, सही है। जब सारी मछलियों को मसाला लग जाए और सारी मछलियाँ आप लोग जो है देगची में रख लें, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आप लोग वो जो मसाले का बर्तन है उसमें पानी डाल के इस तरीके से वो पानी देखिए इस तरह से किनारे किनारे में डालना है, ठीक है। इस तरह डाल के इसे ढक्कन लगा दें और ढक्कन होगा 15 मिनट का, ठीक है, और मीडियम आंच पे। ढक्कन के बाद आप लोग इसे देखें कि ये लग तो नहीं गई है देगची नीचे। अगर लग गई है, पानी आपने कम डाला था तो थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सा पानी ना इसके किनारों में फिर से ऐड कर दें। अगर नहीं लगी है तो फिर से इसे एक ढक्कन लगाएं और 4 से 5 मिनट का ढक्कन लगाएं, ठीक है। वो अगर ना आप लोग इसमें पानी ऐड करके फिर 4 से 5 मिनट का ढक्कन देंगे तो उसके बाद आप लोगों का सालन बन के तैयार हो जाएगा। इस तरह से देखें, ये है सालन का फाइनल लुक। और अभी ये फाइनल लुक नहीं है, अभी सारी मछलियाँ एक साथ निकाल के आप लोगों को अलग से दिखाएंगे और सालन का जो आलू है वो भी दिखाएंगे आप लोगों को। ये देखिए मछली बहुत अच्छे तरीके से गल चुकी है। अच्छा जी, अब मछलियों को हम देखें अलग प्लेट में निकालेंगे। फिर जब हम सबके हिस्से निकालेंगे ना तो हर किसी के प्लेट में 1 मछली या 2 मछली निकाल के फिर नीचे से वो जो आलू हैं आलूओं को अलग से चम्मच चला के फिर थोड़ा सा उसके हिस्से में आलू भी ऐड करेंगे और इस तरह से पेश करेंगे। ये देखिए मछलियाँ सारी निकाल दी हमने अलग से। अब आप लोगों को दिखाएंगे कि देगची में जो आलू रह चुका है वो किस तरीके का दिखता है, ठीक है। वो ये पहली बार मैं वीडियो में दिखा रही हूँ आप लोगों को। ये देखें, ये भी देख लें इस तरह से, ठीक है। इसे अच्छे से मिक्स करना है आप लोगों ने, आलू को मसाले को अच्छे से आप लोग मिक्स करें और इस तरह से इसे भी निकाल सकते हैं प्लेट में। 2 मछलियाँ ऐड करें और थोड़े थोड़े आलू देके हिस्सा निकल सकता है सबका और बहुत ज़बरदस्त बनता है, बहुत टेस्टी बन के तैयार हो जाता है। तो जी ये थी हमारी आज की वीडियो, हमारी आज की रेसिपी। देखिए आलू भी पक चुकी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।